धरती से गायब हो गए 5 खूबसूरत जीव। आइए जानते हैं ये 5 जीव कौन से हैं। नंबर 1 कैस्पियन टाइगर, जिसे 1970 में विलुप्त मान लिया गया था। नंबर 2 वेस्ट अफ्रीकन ब्लैक राइनोसोर्स, इसे आखिरी बार 2011 में देखा गया था। ये पश्चिम अफ्रीका में पाए जाने वाला काले रंग का गैंडा था। नंबर 3 तस्मानियन टाइगर, ये आगे से थोड़ा भेड़िए की तरह और पीछे से बाघ की तरह दिखते हैं। इन्हें आखिरी बार 1936 में देखा गया था। नंबर 4 सिलिकॉन वोल्फ, ये ग्रे वोल्फ की एक उप प्रजाति थी जो 1924 में ही खत्म हो गई। नंबर 5 जापानीज सी लॉयन, इंसानों ने इनका शिकार धड़ल्ले से किया, जिसके कारण इनकी संख्या कम होती चली गई और आखिरी बार इन्हें 1970 में देखा गया था।